तो यार वीडियो शुरू करने से पहले आप लोगों को एक वार्निंग देना चाहता हूँ, इस वीडियो को कृपया अकेले में देखें। तो यार आप सभी का स्वागत है मेरी इस नई वीडियो में। आज हम बात करेंगे यार टिकटॉक के बारे में। टिकटॉक एक ऐसा प्लेटफॉर्म है जहाँ पर आप अपना टैलेंट दिखा सकते हो, जो कुछ इस प्रकार है और कुछ ऐसे या कुछ ऐसे। तो यार इसे कहते हैं असली टैलेंट। ये होते हैं बड़े टैलेंट। तो आपके पास अगर इतने बड़े टैलेंट है तो दिखा सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। टिकटॉक पे हर कोई अपना टैलेंट दिखा सकता है। तो यार टिकटॉक के बदनाम होने का मेन रीज़न ये है। तो यार मेन रीज़न यही है, इन मीठों की वजह से हो रखा है टिकटॉक बदनाम, और कोई कारण नहीं है टिकटॉक बदनाम होने का। सुधर जाओ सालो, सुधर जाओ। तुम जैसों की वजह से लड़के बदनाम हो रहे हैं अपने कॉलोनी के। यार तुम्हें अगर यही करना था तो घर में अकेले में कर लेते यार। वीडियो बना के लोगों को बहका रहे हो तुम लोग। नहीं भैया, हम जैसे सख्त लौंडों के पास आ भी मत जाना, मार मार के तोड़ देंगे तुम्हारे। जो लोग भैया ऐसे टैलेंट कहते हो ना भैया, तुम भी सही में वही हो, मुझे तो यही लग रहा है। कभी तुमने यार चुड़ैल को गाना गाते हुए सुना है? अगर नहीं सुना है तो मैं दिखलाता हूँ तुम्हें कैसे गाती है असली में चुड़ैल गाने। बोली सी सूरत, आँखों में मस्ती। तो यार तुम लोग सोच रहे होंगे मैं ऐसे चुड़ैल क्यों कह रही हूँ, अच्छी है। लेकिन रुको, अभी आगे देखो, पूरी देखो वीडियो, तब पता लग जाएगा तुम्हें। बोली सी सूरत, आँखों में मस्ती छाए। बोली सी सूरत। तो यार तुम लोग भी समझ गए होंगे मैं ऐसे पागल क्यों कह रहा था, मतलब चुड़ैल क्यों कह रहा था। वैसे ऐसे पागल कहने में भी कोई बुराई नहीं लग रही है मुझे, तो पागल भी चलेगा इसके लिए। तो ठंडी सर्दी सर्दी है, तूने बेदर दी मेरी हालत कैसी कर दी है। हाय मैं इस लड़की के कैमरामैन को यार बड़ा सा सलूट मारना चाहता हूँ। सलूट है यार तुमको। आजा चला कद के आजा, एक बार आजा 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 आजा, एक बार आजा आजा, अब टक नहीं, आजा आजा आना, अब क्या जाना। अगर ये पागल औरत यार मेरे कॉलोनी में घूम रही होती अब तक तो इसके मार मार के भूत उतार चुके होते, नहीं तो इतने टोटके हो जाते वैसी परलोक से डर जाती। तो जो लोग यार इसे एक्टिंग कहते हो ना, मैं बस उनसे यही बात कहना चाहता हूँ कि इस पेशे को भड़वागिरी कहते हैं। को ही दुल्हा बनाऊंगी मैं, तुझको ही दुल्हा बनाऊंगी, वरना कबारा मर जाऊंगी, मर जाऊंगी। कौन है ये लोग, कहाँ से आते हैं ये अपने गोले के ही बांदर है सारे। इस गोले में यही एक नमूने नहीं है, और भी नमूने हैं हमारे पास। तो दूसरा नमूना देखो तुम लोग यार। चिट्टी क्या ये क्या बाला है? यार इनमें बहुत जुनून है, बहुत ज्यादा जुनून है काम को लेकर अपने। तो मैं चाहता हूँ यार हर हिंदुस्तानी में अपने काम के लिए ऐसा ही जुनून हो। इसकी जुदाई तो देख ही पा रहे होंगे, इस बंदे के साथ इसके बुबले भी अलग से डांस कर रहे हैं। देख रहे हो कितनी तगड़ी जुदाई है। अभी तक यार ये सब वीडियो देख के भी जिसे नहीं लग रहा ना कि टिकटॉक इतना भी बुरा है, क्या है, ये तो आम बात है। तो ये अगला वाला देखो, समझ क्यों मैं बुरा कह रहा हूँ इतना। मैं एक दूधिया भैंस हूँ। फैंस देखो ना कितना सारा दूध भर रहा है। तो कौन है ऐसा मर्द जो इस दुधेरू भैंस का। देखो यार जो लड़के इसकी तरह हरकत करते, मैं उन्हें एक ही चीज कहना चाहता हूँ, पढ़ाई लिखाई में ध्यान लगाओ, IAS बनो और देश को संभालो। पर नहीं भैया, तुम्हें तो भड़वागिरी करनी है ऐसी दीपक कलाल जैसी। दीपक कलाल को ही करने दो ये भड़वागिरी, तुम मत करो यार। टिकटॉक यार इतना भी बुरा नहीं है। जो लोग यार टिकटॉक पे अपना ओरिजिनल कंटेंट देते हैं और मतलब बढ़िया से बनाते हैं, उनको मैं यार सच में दिल से इज्जत करता हूँ। झूठ बोल रहा है, झूठ बोल रहा है, ये बकवास कर रहा है। तो यार बस आज के लिए इतना ही। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, और साथ में हाँ चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, और साथ में बेल आइकन भी दबा देना, जिससे मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन तुम लोगों तक पहुंच जाएगी।